अरे अरे ये देखो, ये तो बहुत बड़ा डायनासोर आ गया बच्चों। देखो देखो कितना बड़ा आ गया। अरे देखो इसके पैर कितने बड़े हैं और हाथ कितने बड़े हैं। अरे देखो देखो, इसकी तो पूंछ भी बहुत बड़ी है। ये देखो, अरे अरे देखो इसके दांत। अरे बच्चों, अरे अरे देखो देखो, अरे ये तो बहुत डरावना सा जानवर है। अरे बच्चों, ये तो बहुत डरावना है। देखो देखो कितना बड़ा डायनासोर है। कौन कौन बच्चों ने ये देखा है? किसी ने देखा है ये? इसको क्या कहते हैं? भाई बच्चों ये बताओ, ये इसका नाम क्या है इस जानवर का? चलो चलो बताओ मुझे। ये देखो बच्चों, कितना सुंदर ट्रैक्टर है। और देखो ये ट्रॉली है। चलो चलो देखते हैं इसमें आज क्या लोड कर कर लेके जाते हैं। देखते हैं। देखो देखो इसके व्हील्स कितने बड़े बड़े हैं और ट्रॉली कितनी बड़ी है। अरे अरे यहाँ पर तो बहुत सारी सब्जियां पड़ी हुई हैं। चलो चलो इस ट्रॉली में लोड करते हैं और यहाँ पर रख देते हैं। देखो लोड करके अब लेकर जाते हैं और मंडी लेकर जा रहे हैं ये सब्जियां हम। चलो चलो जाते हैं लेकर। चलो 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 ट्रैक्टर जा रहा है। चलो चलो मंडी लेकर जाते हैं ट्रैक्टर ट्रॉली को और सब्जियां को। देखो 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 मंडी किधर है। चलो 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 चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं। चलो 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 अब यहाँ पर हम सब्जियां उतार देते हैं। मंडी आ गई, अब सब्जियां को उतार देते हैं, यहाँ पर रख देते हैं और साइड पर लगा देते हैं ट्रैक्टर ट्रॉली को। ऐसे ऐसे करके साइड पर लगा देते हैं। अब यहाँ पर पार्क कर देंगे हम। चलो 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 चलो। देखो ये तो ट्रक टूटा पड़ा है यहाँ पर। अरे अरे ये देखो इसके व्हील तो जहाँ पर पड़े हैं। अरे ये तो टूट गया है। अरे इसको कैसे फिक्स करेंगे? देखो यहाँ पर तो स्क्रू ड्राइवर पड़ा हुआ है। चलो चलो अब इसको फिक्स कर देते हैं। ये मॉन्स्टर ट्रक ठीक हो जाएगा। देखते हैं इसके व्हील्स ऐसे इसको कैसे लगाएंगे हम। देखो देखो इससे फिक्स करेंगे हम। देखो देखो फिक्स करते हैं हम, ऐसे करके इसको फिक्स कर देंगे। चलो अब इसको यहाँ पर फिट कर देते हैं। देखो देखो बच्चों कैसे फिक्स करते हैं मॉन्स्टर ट्रक को। देखते हैं अब इसके बैक वाले व्हील्स कैसे फिक्स करेंगे। इसको हम ऐसे ला देंगे और उसको ऐसे लगा देंगे और देखो देखो ये तो चलने लगा। देखो मॉन्स्टर ट्रक तो चलने लगा। देखो देखो आते हैं। अब ये दौड़ेगा। देखते हैं अब कैसे दौड़ेगा। ये तो अब दौड़ेगा। चलो चला कर देखते हैं इसको ऐसे ऐसे करके। अरे देखो देखो ये तो दौड़ गया।
ये तो दो बच्चे जहाँ पर बैठे हुए हैं, इनकी प्लेट में तो कोई भोजन नहीं है। अरे अरे देखो देखो, यहाँ पर तो सब्जियां पड़ी हुई हैं। चलो चलो इनको दे देते हैं काट कर। चलो चलो इनको ये सब्जियां दे देते हैं और ये खा जाएंगे। चलो देखते हैं, इनको ये दे दो, इसको ये दे दो, और इसको ये ग्रीन वाली सब्जियां दे दो। अरे ये जहाँ पर तो ऑनियन भी पड़ा हुआ है, उसको भी दे देते हैं इनको। देखो देखो ये कितने खुश हो गए ये तो बच्चे, तो अब ये खाकर खेलेंगे। दे देते हैं। चलो चलो कितना सारी सब्जियां मिल गई इनको। ये तो अब खुश हो गए हैं और भूखे नहीं रहेंगे अब ये। इन बच्चों ने तो ये सभी भोजन खा लिया, अब ये तो बहुत खुश हैं। अरे अरे ये क्या है, देखो देखो कितना सुंदर मोटरसाइकिल है। अरे ये तो मिक्की का मोटरसाइकिल है, मिक्की तो बैठा हुआ है। चलो चलो इसको उसके ऊपर बैठाते हैं और मोटरसाइकिल चलाते हैं। चलो चलो मिक्की इसके ऊपर बैठ जाओ। अरे देखते हैं कैसे बैठेगा, कैसे चलेगा। अरे अरे देखो देखो, अरे देखो मोटरसाइकिल पर तो मिक्की बैठ गया। अब देखो मिक्की तो मोटरसाइकिल पर बैठ गया। चलो चलो इसको चलाते हैं। अब देखो देखो ये कैसे दौड़ेगा। देखो देखो जा रहा है, देखो देखो मिक्की तो जा रहा है मोटरसाइकिल पर बैठकर। देखो कितना फास्ट जा रहा है। अरे देखो देखो, अरे देखो देखो चला गया ये तो। देखो कितनी सुंदर गाड़ी है। अरे अरे देखते हैं, इसकी डोर भी ओपन होती है। अरे देखो कितनी सुंदर, अरे देखो लाइट्स भी चल रही हैं इसमें तो। देखो देखो, अरे देखो देखो इसमें तो लाइट्स भी चल रही हैं। अरे देखो कितनी सुंदर है बच्चों, ये गाड़ी तो बहुत सुंदर है। अरे देखो देखो ये तो ऊपर से भी खुल जाती है, देखो कितनी सुंदर। चलो चलो इसको चला कर देखते हैं ये कैसे दौड़ेगी। अब ये तो रेस में फर्स्ट आएगी। किन किन को ये गाड़ी चाहिए, अरे देखते हैं कैसे दौड़ेगी। अरे देखो देखो कितनी सुंदर है, अब कैसे दौड़ रही है ये। अरे देखो देखो, अरे अरे देखो देखो आ गई। देखो देखो कितनी सुंदर गाड़ी है ये। अरे देखो देखो इसकी आवाज देखो कैसे निकल रही है, देखो। अरे देखो देखो, अरे चली गई ये देखो ये आदमी तो सब्जियां लेकर जा रहा है इस मॉन्स्टर ट्रक पर, जो पहले से टूटा हुआ था। अब ये ठीक हो गया, अरे ये तो फिक्स हो गया है। अब ये तो सब्जियां मंडी को लेकर जाएगा इसमें बैठकर। देखो देखो कैसे जाएगा, देखना फास्ट ट्रक है ये। देखो देखो ये ले जा रहा है।